नॉर्मल। अजय आ गया। मतलब बहुत अल्टीमेट। जैसा मैंने इंस्टाग्राम में एक पोस्ट देखी थी कि ऊपर से पानी ऐसे दिखता है बर्फ से। ये दिख रहा है ना, आज सामने 10 का सर को भेज। सर को रास्ता दिखाता हूँ वीडियो में, कहाँ से बोल रहे अपन। और ये अपनी जगह।